Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. The next day. चलो चलो लाफिस मैंने गोश्त में प्याज डाल दी है, उसमें मैं अब डालूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें मैं साथ ही टमाटर डाल दूंगी। एक्चुअली आज मुझे थोड़ा देर भी हो गई है हांडी में और डिस डेढ़ बज गया, तो मैंने बच्चों के आने से पहले ही तैयार करना है, तो इसमें टमाटर भी डाल दूँगी। सब कुछ साथ ही, नमक मिर्च हल्दी धनिया सब कुछ साथ ही गला लूँगी, और उसके बाद ऑयल डाल के भून के, और इसके बीच में मैं आलू डाल दूँगी। मैंने गोश्त को गलने के लिए कुकर में रख दिया है, और दूसरी तरफ जल्दी से मैं आटा गूंथ लूँगी ताकि इसको थोड़ा रेस्ट मिल जाए। Even that could change, you could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do. Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. आटा गूंथकर फ्रिज में रखने के बाद मैंने जल्दी से सारे नाश्ते के बर्तन धोए। Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go. Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. But even that could change, you could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain. और बाकी बस आज मैंने पिंजरा जो है ना, थोड़ा सा पिंजरा भी इधर शिफ्ट कराया है, थोड़ा सा यहाँ पे इनको विंडो है तो विंडो से हवा भी आती रहती है और धूप भी मिलती है, क्योंकि इनके लिए भी थोड़ा ज़रूरी होता है। और थोड़ा सा ना एक साइड पे हो गए हैं क्योंकि आजकल ये पर गिरा रहे थे, और मुझे बहुत होता है कि पर जो है वो सांस के साथ अंदर नहीं जाए ना, तो वरना तो मैंने लाउंज में ही रखे हुए थे। अब उस्मान की तो कोशिश होती है, उनको बहुत प्यार है, प्यार तो मुझे भी है, मैं उस तरह से इजहार नहीं करती हूँ कि बच्चों और घर में इतना बिज़ी रहती हूँ, लेकिन ये
लेके अब उधर गए ना, तो आज बड़ी बोरियत सी हो रही थी, तो देखें मुझे लग रहा है कि उस्मान इसको वापस ले आएंगे। और बाकी मैं कर्टन सर्दियों के लिए डालती हूँ कि मैंने इस एरिया को जो है ड्राइंग और डाइनिंग को जो है सेपरेट किया हुआ होता है, हवा बहुत आती है खिड़की से, बंद हो खिड़की उसके बावजूद शीशों में से आ रही होती है, तो वो भी मैं यहाँ पर इंशाल्लाह जो है ना रमज़ान में नेट के पर्दे वगैरह डालूंगी, क्योंकि उससे ये होता है कि थोड़ा सा खुला खुला भी लगेगा और वो वाइट है ना तो उससे अच्छा भी लगता है। तो ये पर्दे भी मैंने बस चेंज करने हैं कि किसी दिन ऊपर चढ़ के, या तो उस्मान से कहूँगी कि उनका हाथ पहुँच जाएगा, तो वो क्योंकि मैं चेयर पे भी खड़ी हूँ तो मेरा हाथ नहीं जाता, ऊंची है इसकी ग्रिल ना, तो वो ये कि मुझे यहाँ पर करके देंगे सारा, और फिर मैं थोड़ा सा पहले पहले ही करा लूँगी, क्योंकि उन वो एक महीना तो बिल्कुल कोई एक्स्ट्रा काम ही नहीं होगा ना, सिवाय किचन किचन किचन, अफ्तारी सहरी अफ्तारी सहरी, और फिर इबादत। अल्लाह ने ये महीना दिया भी इबादत के लिए। मैंने कुकर खुला है और ये इस तरह से देखें ना, इसके साथ ही टमाटर भी हो गए, टाइम शॉर्ट हो तो ये बेस्ट तरीका होता है कि टमाटर भी बीच में डाल दें। और अब बस मैं इसमें ऑयल डालूंगी और इसको भूनने के बाद आलू शामिल कर दूंगी। गोश्त बहुत अच्छा सा भून चुका है, इसको हम लोग पानी का छींटा दे दे के भूनेंगे ताकि इसका मसाला यकदान हो सके, क्योंकि जो शोरबा होता है ना उसमें बिल्कुल भी जो एक नज़र आती भी कोई चीज़ होती है ना प्याज टमाटर को बहुत बुरा लगता है, तो इसको बिल्कुल हम भून भून के ये जान कर लेंगे। मैं इसमें थोड़ी सी देगी मिर्च भी शामिल करूँगी, बिल्कुल थोड़ी सी। अच्छा, आज मेरे बेटे भी आ गए और अभी तक मेरी हांडी रेडी नहीं हुई है, अब बस मैं इसमें आलू डालूंगी। आलू डालूंगी बेटे मैं आ गई, एक मिनट मेरा बच्चा। आलू डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के तो थोड़ा सा आलू की भुनाई करके तो मैं वेट लगा दूँगी, और फिर मैं बच्चों के लिए रोटी बनाऊँगी। कैसा गुजरा दिन आराम? अच्छा मेरा बेटा, हाथ लगे हैं तो आप लोगों ने तो बेटा अपना हशर कर लिया है, बैग भी उठा के अंदर रख के आओ बेबी। हाँ आज बेटे मैं बना रही हूँ आलू गोश्त। हाउ वाज योर डे बेटे? ठीक। आलू गोश्त अभी बस रोटी बनाओ। हाँ मेरा बेबी ना, रोटी बनाओ। हमारा आलू गोश्त बहुत मज़ेदार से रेडी हो चुका है, और देखिए कितने अच्छे से इस पे आलू गल गए हैं, और बहुत गाढ़ा नहीं है ना ही बहुत पतला है। बस अब मैं इस पे जो है वो, इस पे हम जो है वो धनिया डालेंगे, और इस पे हम गरम मसाला, जो गरम मसाले की खुशबू है वो बहुत ही अच्छी लगती है आलू गोश्त पर। बस ये देखें, feel low you can still go, even when you feel slow you can still go, even when there's no hope you can still go, I never answer to no man I still go, go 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 yo Usman jo hain wo khana kha rahe hain office se aakar। हाय बोल दी, सी हाय टू मी, बिजी इन लंच। Never hear me, bitch. Nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Hello, baby. अरे मुंह पर होके बैठो बेटा। हाँ जी, नमक वगैरह सब सही है? सही है। चलो बेटा खाओ बैठ के, मेरा बच्चा असल आ जाओ बेटे, खाना खाओ। खाने का मजा तो इसमें डिबो के। अच्छा मुझे भी शुरू से पसंद था, मैं भी ना अपने घर में अपनी अम्मी को कहा करती थी कि मैं ना जब भी आलू गोश्त बनना और मैंने कहना है कि मैंने इस तरह से सोक करके आना, बेटा आपको शोरबा और ला के दूं, बस इतना ही बहुत है आपके लिए। अच्छा पठान भी ऐसे खाते हैं? हाँ, वो उनकी तो यखनी होती है उसमें ना। बस मैं सबको साथ साथ रोटियां सर्व कर रही थी और मेरी आखिरी रोटी रह गई है। Rearrange all the bad to okay, take the worst thoughts and turn them to a game, take the best thoughts and put them on display on the। तो बच्चों के आते आते शाम ही हो जाती है, तो बस चाय उस्मान के लिए बना रही हूँ, थोड़ी सी
मैं और उस्मान चाय पियेंगे, और फिर उसके बाद रेस्ट करेंगे, फिर रेस्ट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक के फजलो करम से हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खुशबाश हैं, मज़े में हैं। और बस आज की रूटीन आपसे शेयर कर रहे थे और मैंने सोचा कि मैं आपसे हेलो हाय कर लूं। और आप लोग अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, और रमज़ान की आमद आमद है, उसी के लिए बस सब लोग अपने अपने घरों में आजकल बिजी हैं। जिन्होंने ग्रॉसरी करनी है वो ग्रॉसरी कर रहे हैं, जिन्होंने सफाइयाँ करनी है वो कर रहे हैं, ताकि ये हो कि रमज़ान में फिर हमें कम से कम वक्त जो है वो अपने घर को देना पड़े और ज़्यादा से ज़्यादा हम कुकिंग कर सकें और अल्लाह की इबादत कर सकें। क्योंकि ज़ाहिर अफ्तारी कुकिंग तो मस्ट होती है कि आपने खाना है, खिलाना है, अफ्तारी का भी सवाब है, सहरी का भी सवाब है। तो उसमें जो है ना वो हम लोगों को ज़रूर टाइम निकालना चाहिए अपने लिए, अपनी इबादत के लिए और अपनी अच्छी सी अफ्तारी और सहरी के लिए। और इस महीने में ना खुशी भी बहुत एक अच्छी सी होती है, हर चीज़ पर ऐसे लगता है जैसे अल्लाह की रहमत बरस रही है ना, लोगों के दस्तरखान भी आबाद होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग बना रहे होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अफ्तारियाँ एक दूसरे के हाथ दे रहे होते हैं, तकसीम कर रहे होते हैं लोगों में। तो इस महीने की बरकतें ही कुछ और होती हैं। और बस ये माह रमज़ान अच्छा सा आए, सबके लिए खैर खैरियत का आए, और इसमें बहुत कोशिश करें कि अपने बड़े बड़े काम निपटा लें, ताकि उन दिनों में आप लोग दिल लगाकर अल्लाह की इबादत करें। और किचन में जाहिर सी बात है खाना बनाना तो चलता ही रहेगा साथ साथ। और हमारे क्या होता है कि मैं बहुत ज़्यादा कोशिश कर रही होती हूँ कि हम दोनों मियाँ बीवी भी पहले बहुत डिसाइड करते हैं कि हम लोग ना सब चीज़ें बॉयल रखेंगे और बड़ी हेल्दी रखेंगे। योगर्ट में डाली फुलकियाँ वगैरह, दही फुलकियाँ हो गई, साथ फ्रूट काट कर ले रख लेंगे। लेकिन जैसे ही अफ्तारी का टाइम आता है और उससे पहले जो है ना वो एक हस्बैंड का फ़ोन आता है कि जी आज क्या बनाया है, और उसमें फिर मैं कह रही होती हूँ कि आज तो मैंने पकौड़े नहीं बनाए, तो कहते हैं कि नहीं थोड़े से तो पकौड़े समोसे होने चाहिए ना, क्योंकि एक चटखारा नहीं आता तारी में। तो फिर ये होता है कि फिर मैं बेसन घोल के और हम ज़रूर मतलब कुछ ना फ्राइड आइटम भी बन रही होती है। तो वही होता है कि उन दिनों में खैर सब लोग ही खा रहे होते हैं, और एक अच्छा सा होता है क्योंकि उसके बाद आपने इतना लंबा जो है वो एक गैप देना होता है। तो बहरहाल हेल्दी खाने की कोशिश करें और ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी खाएं, कौड़े समोसे ज़रूर खाएं मगर थोड़े खाएं। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हमारी वीडियोस को भी देखते रहिएगा, हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।